हेलो दोस्तों, आपका एक और नई वीडियो में हार्दिक स्वागत है। चलिए वीडियो को शुरू करते हैं। लड़कियां साफ सफाई के मामले में बहुत ही सतर्क रहती हैं और गंदे लड़के उन्हें बिल्कुल भी पसंद नहीं होते। लड़कियों को नई नई चीज़ और सामान खरीदना बेहद अच्छा लगता है। लड़कियों को रोमांटिक लड़के बड़े अच्छे लगते हैं क्योंकि ऐसे लड़के के साथ वो खुश रहती हैं। लड़कियों को वैसे लड़के बेहद पसंद होते हैं जिन लड़कों का सेंस ऑफ ह्यूमर अच्छा होता है। एक स्टडी के अनुसार छोटे हाइट के लड़का का गर्भ प्रसव वक्त थोड़ी दिक्कत आती है। लड़कियों को मेकअप करना बहुत ही पसंद होता है और ज़्यादातर लड़कियां मेकअप करके खुद को अच्छा फील करती हैं और वे कॉन्फिडेंट फील करती हैं। लड़कियों को अपने मेकअप में सबसे ज़्यादा आईलाइनर और लिपस्टिक पसंद होता है और अपने पूरी ज़िंदगी में कम से कम 2 किलो लिपस्टिक लगा चुकी होती हैं। लड़कियों को सजना संवरना बेहद पसंद होता है और कई बार अच्छी किसी के रिलेशन में ना भी रहें तो खुद के लिए तैयार होती है। ऐसा तो हम बार देखा होगा कि जब कोई लड़की परेशान या दुखी होती है तो वो अक्सर चुप रहती है। लड़कियों को यह बिल्कुल पसंद नहीं है कि वो किसी लड़की को पसंद करती है और वो डिंग होके बहुत ही लड़कियां हैं कि जिन्हें खाना से बेहद प्यार है पर साथ हाइट का भी पूरा ख्याल रखती है। लड़कियों को गर्दन पुरुष के मुकाबले ज़्यादा फैंसीबल और सुंदर होती है। तो दोस्तों, वीडियो कैसी लगी? अगर अच्छी लगी हो तो लाइक शेयर कमेंट करना ना भूलें और मेरे चैनल को भी सब्सक्राइब कर लें।